बच्चों, अरे बच्चों ये क्या है? ओहो बच्चों, ये तो ट्रैक्टर है। ये नीचे गिरा हुआ है, चलो इसे उठा के देखते हैं। अरे बच्चों, ये टायर, ट्रैक्टर का तो टायर ही मिस है। देखो इधर टायर रहते हैं, वो टायर ही नहीं है बच्चों। चलो अभी हम क्या करेंगे बच्चों, ऐसे चलेगा नहीं। देखो देखो नहीं चल रहा टायर। देखो ओहो हो, ये तो टायर ट्रैक्टर हमारा गिर गया बच्चों। ये बच्चों देखो, टायर ट्रैक्टर हमारा नहीं चलेगा। चलो हम इसके टायर ढूंढेंगे, जब तक इसको इधर खड़ा कर देते हैं बच्चों। ये लो बच्चों, खड़ा कर दिया इसको हमने। अरे चलो देखते हैं। ओहो ये बच्चों, एक ट्रैक्टर और मिल गया हमें। अरे इसके भी तो टायर नहीं है बच्चों। अभी बच्चों हम क्या करेंगे? चलो इसके भी टायर ढूंढेंगे हम। देखो ये चल नहीं रहा है बच्चों, टायर इसके नहीं है। देखो ये मिट्टी में घुस गया बच्चों। देखो देखो बच्चों देखो। चलो बच्चों, इसको भी हम इसको इधर लेके आके इधर चला के इधर रख देते हैं बच्चों। इसको बैक करके इधर रख देते हैं बच्चों। ये लो बच्चों, इधर हमने दोनों को बच्चों पास में खड़ा कर दिया है भाई साहब। देखो भाई साहब। चलो बच्चों अभी हम देखते हैं। अरे बच्चों, ये क्या गिरा हुआ है? इसके टायर भी घूम रहे हैं। चलो बच्चों, इसको उठा के देखते हैं ये क्या है। ओ बच्चों, ये तो ट्रैक्टर है। बहुत ही प्यारा ट्रैक्टर है, येलो कलर का ट्रैक्टर है। वाह नाइस। बच्चों, ओ बच्चों, इसमें तो टायर देखो घूमता भी है इसका। इसके तो सब कुछ टायर है। चलो देख लेते हैं। हाँ बच्चों, इसके सब कुछ टायर है। चलो इसको हम चला के देखते हैं। चलो भाई चलो। चलो भाई इसको इधर हमारा इधर खड़ा कर देते हैं बच्चों। लो बच्चों, चलो भाई चलो। चलो बच्चों और कुछ ढूंढते हैं। अरे बच्चों, ये क्या, कौन गिरा हुआ है? हेलो भाई साहब, खड़े हो? कौन हो आप? ओ भाई साहब खड़े हो? ओह ये तो भाई गुस्से में है बच्चों। देखो इधर मिट्टी में लग रहा है इसका एक्सीडेंट हो गया है ट्रैक्टर से बच्चों। क्या हुआ भाई साहब, क्या हुआ? लगता है ये, चलो भाई चलो ये इधर। चलो बच्चों, इसको लेके चलते हैं। ये हमारी टायर ढूंढने में मदद करेगा। चलो भाई चलो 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 भाई साहब। चलो भाई बैठ जाओ इस ट्रैक्टर के ऊपर। ये लो भाई, इसको ट्रैक्टर में बैठा दिया बच्चों। चलो भाई, इसको हम ढूंढने में मदद करेगा हमारी ये टायर। चलो बच्चों, बहुत मज़ा आएगा। हम टायर टायर ढूंढेंगे बाकी दोनों ट्रैक्टर की। चलो भाई बैठ जाओ आप। ये देखो बच्चों, ये बैठ गया। ये भाई आप बैठ क्यों नहीं रहे हो? आप लगता है हमसे नाराज़ हो गया है। ये लो बच्चों, अभी बैठ गया है। ये लो भाई बच्चों, इसको हमने बैठा दिया है। देखो बच्चों, अच्छे से बैठ गया है। चलो भाई अभी ढूंढेगा, अब ढूंढने में हमारी मदद करेगा। चलो भाई ट्रैक्टर। अरे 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 अरे, रुको भाई ट्रैक्टर, रुको भाई ट्रैक्टर। ये क्या है? चलो पास पास जाके देखते हैं बच्चों, ये क्या है? ओहो ये तो क्या है बच्चों, इसको उठा के देखते हैं। अरे ये तो ट्रैक्टर की ट्रॉली है। इसके तो टायर मिल गए। ये क्या है बच्चों? ओहो हमें टायर में लगता है ये तो ट्रैक्टर की टायर है। हाँ बच्चों देखो, ये तो ट्रैक्टर के टायर हैं। ये देखो बच्चों, चलो इसको हम लगाएंगे अभी हम। चलो भाई इसको एक, चलो बच्चों इसको हम इसके अंदर लोड कर लेते हैं। और बच्चों इसको हम लेके चलेंगे, ट्रॉली में रख देते हैं। ओह बच्चों, ये और हमें देखो अभी क्या मिल गया बच्चों। अरे वाह, हमें बड़े वाले टायर भी मिल गए। चलो इसको इधर रख देते हैं ट्रॉली के अंदर बच्चों। ये लो बच्चों, इसको भी हम ट्रॉली में रख देते हैं। भाई साहब बहुत बढ़िया भाई साहब। चलो भाई ट्रैक्टर लेके आओ भाई, इसको ट्रॉली को हम जोड़ेंगे बच्चों, फिर लेके चलेंगे। ये लो भाई साहब, ये लो भाई ट्रैक्टर। चलो भाई इसको बैक करके लेके आएगा। ये लो भाई साहब, ये लो भाई ट्रैक्टर। चलो भाई इसको ट्रॉली को हम इधर जोड़ देते हैं। ये लो भाई जोड़ दिया हमने ट्रॉली को भाई साहब। ये लो भाई रख दिया है ट्रॉली को। चलो भाई चलो, चलो भाई चलो चलो। ये लो बच्चों, अभी हमने ट्रॉली को लोड कर दिया है। चलो भाई चलो। देखो ट्रैक्टर को, ट्रॉली टायर को डाल लिया ट्रॉली में। चलो भाई चलो चलो। ये देखो पहुंच गए बच्चों अभी हम। चलो भाई इसको हम उतारेगा हक इनको उठा के। आ जाओ भाई, उतर जाओ भाई चलो। चलो बच्चों, ये अभी उतर जाता है अभी इसको। ये देखो बच्चों, उतर गया है इसको।
ये देखो बच्चों, हक ने अभी एक ट्रैक्टर में टायर लगा दिए हैं। चलो अभी लिबली वाले में भी लगाएगा बच्चों। चलो देखते हैं कैसे लगाता है। ये देखो बच्चों, हक ने दूसरा टायर भी फिट कर दिया बच्चों। आओ बच्चों देखो, देखो हमारे ट्रैक्टर के सारे टायर लग गए अभी हम। वाह बच्चों, चलो भाई देखो बच्चों, अभी हम ट्रैक्टर साहब को एक साथ लाइन में खड़ा कर देते हैं बच्चों। ये लो, ये दो बच्चों, ये आ गया। वाह बच्चों देखो। ओके बच्चों, बाय बाय, गुड नाइट।